यह अंतरिक्ष में लगता है। सबके द्वारा पृथ्वी की आवाज का वर्णन करने की क्षमता होनी चाहिए। आप चौंक जाएंगे जब मैं आपको दिखाऊंगा कि अंतरिक्ष से पृथ्वी की आवाज कैसी लगती है। ठीक। अगला। सभी हमारी पृथ्वी प्राप्त करने से डरते हैं जब यह अंतरिक्ष से उड़ता है। मैं इसकी उम्मीद नहीं कर रहा था, लेकिन जब दो ब्लैक होल टकराते हैं तो ऐसा लगता है। यह हानिरहित लग रहा था, लेकिन आपको इसका दिखा रहा हूं कि बृहस्पति पर बिजली का तूफान आने पर ऐसा क्या अनुभव होता है।